हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं राजदेव इलेक्ट्रॉनिक्स ब्लॉग। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे जो है कार यूएसबी जो है इसको ऑन करते हैं और इसको साउंड कैसे सही करते हैं और इसका मॉड्यूल कैसे ऑन करते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में मैं बताऊंगा और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कि देखिएगा इस समय ऑन हो गया है, मैंने लगा दिया है, इसका तार लगा दिया, 5 वोल्ट की सप्लाई लगा दी है। अब देखिए ये देखो ऑन हो गया है, बाकायदा ब्लूटूथ लिखा हुआ आ रहा है। और इसी तरीके से अब इसको चेंज करते हैं। जैसे कि देखिए अब ये ऑक्स पे आ गया है। अब इसी तरीके से ये अब मैं जो है इसको चलाना चाहता हूँ। अभी देखिए इसको प्रॉपर तरीके से इसको जो है चेक करेंगे। अभी इसमें थोड़ा साउंड का इशू है। अब इसका हम जो है अभी इसको हम बोर्ड जो है खोलेंगे, जिसको हम 4440 बोर्ड बोलते हैं। अब देखिए मैंने इसका बोर्ड ओपन कर लिया है, इसको खोल दिया है। अब इसको हम देखते हैं, इसमें साउंड जो है साउंड की दिक्कत हो रही है और इसको मैं अब जो है सही करूँगा। अब देखिए इसको अभी ये साउंड इसका सही चलने लगा है। अब देखिए बाकायदा ये साउंड चलने लगा है। अभी हम इसका आवाज़ आप लोगों को सुनाते हैं इसका साउंड का। देखो गाइस, इसमें आवाज़ आ रही है और अब ये इस समय एकदम ओके है, इसका साउंड एकदम ओके है और ये एकदम कार यूएसबी जो है हम इसको गाड़ी में यूज कर